Hello, welcome to Arvind Singh Academy. We are discussing units and measurements, and this is video lecture number 10. I hope you have already watched part 1 to part 9 before watching this part 10. In this lecture, we will discuss about first principle of homogeneity, and thereafter we will discuss about the dimensional equations. So, principle of homogeneity kya hai? Ye pehle seekhte hai ki principle of homogeneity kya hai? Principle of होमोजेनिटी ये क्या है प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी ए फिजिकल क्वांटिटी इज डायमेंशनली करेक्ट इफ बोथ द साइड्स ऑफ फिजिकल क्वांटिटी फिजिकल रिलेशन इज डायमेंशनली करेक्ट राइट सो फॉर एग्जाम्पल अगर हम फोर्स को कहते हैं कि फोर्स की डायमेंशन आपको पता है कि फोर्स की डायमेंशन कितनी होती है फोर्स की डायमेंशन होती है MLT^-2 ये होता है और फोर्स इज इक्वल टू होता क्या है मास इनटू एक्सेलरेशन और एक्सेलरेशन क्या होता है एक्सेलरेशन होता है आपका LT^-2 ये होता है एक्सेलरेशन का डायमेंशन और मास का डायमेंशन क्या होता है एल तो अगर हम इन दोनों को रखें LHS और RHS में तो क्या होगा कि LHS हो गया हमारा ML^-2 ये होगा और RHS है M(L)^-2 और ये दोनों को भी अगर हम कंबाइन करें तो ये भी वही आ जाएगा ML^-2 सो LHS एंड RHS बोथ आर सेम So the relation, this relation is called dimensionally, by principle of homogeneity, we can say this dimension is, this is dimensionally correct. इसको हम कहेंगे dimensionally क्या है? Correct. This is dimensionally correct. ठीक है? ये relation जो है, this relation is dimensionally correct. This relation is dimensionally correct. डायमेंशनली करेक्ट ठीक है और ये एक इक्वेशन है जो दोनों तरफ बराबर है अब इसका और फायदा क्या है डायमेंशनल इक्वेशन लिखने का और फायदा क्या है तो दूसरा फायदा ये है कि बाय राइटिंग डायमेंशनल इक्वेशन वी कैन चेंज वन सिस्टम ऑफ यूनिट्स इनटू अनदर सिस्टम ऑफ यूनिट्स राइट ना ए फिजिकल क्वांटिटी वी कैन कन्वर्ट We can convert one system of unit into another system of unit and establish a relation between them ऐसा हम कर सकते हैं कि एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में कन्वर्ट कर सकते हैं और उनमें एक रिलेशन डेवलप कर सकते हैं फॉर एग्जाम्पल सपोज ए फिजिकल क्वांटिटी let a physical quantity is expressed in one system fundamental system of unit L M and T right L M and T these are the three dimensional quantities L, M, and T.
So in an the magnitude of the quantity can be expressed. Therefore, the magnitude of that physical quantity, magnitude of that physical quantities can be expressed as N1 L, how much power we don't know, A, and M, B, and T, C, L and T. ठीक है, we don't know what is the power. Again, the same physical quantity can be expressed in another system of unit. Again, let the same physical quantity, is expressed in another system of unit, units as L1, M1 and T1, right? So the magnitude of that physical quantity, therefore the magnitude of physical quantity, in second system of unit, in second system, that is in this system of unit, can be written as, can be expressed as N2 L1 to the power A, M1 to the power B, and T1 to the power C. Since dimensionally both the sides are equal in a system, by change of system, dimension will not change. Since change of system of unit will not change dimension of physical quantity, right? Therefore, we can say for some value of N1 and N2, we can write N1 M to the power A, L to the power B, and T to the power C is equal to N2 M1 to the power A, L1 to the power B, and T1 to the power C. ठीक है, so that can be written as N2 is equal to, therefore N2 is equal to N1 times of M upon M1 whole to the power A, L upon L1 whole to the power B, and T upon T1 whole to the power C. That is the relation which can be adjusted, and with the help of this tool, we can convert one physical quantity into another form. One physical quantity in another form. कैसे? तो एग्जाम्पल लेते हैं तो और आपको सिखाते हैं. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल, इफ आई टुक वन एग्जाम्पल लाइक दिस, कैलकुलेट 1 न्यूटन इन सीजीएस यूनिट. अब ये 1 न्यूटन को हमें सीजीएस यूनिट में कैलकुलेट करना है कि क्या होगा. सीजीएस यूनिट में फोर्स की यूनिट होती है डाइन, है ना? तो 1 न्यूटन में कितना डाइन होगा ये हमें कैलकुलेट करना है. तो न्यूटन में N1 क्या है? 1 है, 1 न्यूटन, ये हमें बताना है. ठीक है, और इस न्यूटन में होता क्या है, क्या क्या होता है? फोर्स की यूनिट है. अब फोर्स की यूनिट में होता है 1 न्यूटन, क्या होता है? मास इंटू एक्सलरेशन, यानी इसमें M1 होता है, L होता है, M है, सॉरी डायमेंशन होती है फोर्स की, बहुत स्लो चल रहा
फोर्स की डायमेंशन क्या होती है? फोर्स इज इक्वल टू, फोर्स होता है फोर्स की डायमेंशन MLT का पावर -2, है ना? तो ये होता है। अब इसमें M क्या है हमारा? M 1 kg, है ना? M है 1 kg, और L क्या है? 1 meter है, और T क्या है? T है हमारा 1 second, ठीक है? दूसरा जो सिस्टम है N2, उसके बारे में हमें पता नहीं। उसमें मास जो है वो 1 centimeter, मास उसमें M1 क्या है? 1 centimeter, सॉरी ग्राम, मास जो है वो ग्राम में है, मास जो है वो किसमें एक्सप्रेस है? ग्राम में, ग्राम में। और L जो है वो 1 centimeter है, और T जो है T1 वो क्या है? 1 second है। तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अब इसको हम एक्सप्रेस करें इसके पावर्स के टर्म्स में, तो ये 1 meter जो है वो 100 centimeter होता है, और 1 kilogram 1000 gram होता है ना, और टाइम सेकंड तो यही है। अब उस एक्सप्रेशन को हम इस्तेमाल करें, N2 इज इक्वल टू, ध्यान से देखें, यहां पर A के बदले क्या है? Here, in place of A, पावर होता है ना A B C, तो A इज इक्वल टू 1 है, B इज इक्वल टू क्या है? वो भी 1 है, और C इज इक्वल टू क्या है? -2 है। सो N2 इज इक्वल टू N1 इंटू M अपॉन M1 टू दी पावर A, L अपॉन L1 टू दी पावर B, एंड T अपॉन T1 टू दी पावर C, ये होता है हमारा, है ना? यहां पर M को क्या लिख सकते हैं? N1 तो हमारा 1 है, और M जो है वो है 1000 अपॉन M1 क्या है? 1 ग्राम में, और A क्या है? 1। L क्या है जी? L है हमारा 100 centimeter, और ये है 1 centimeter, और B के बदले भी है 1, और T क्या है? T है हमारा 1 second, और ये भी है 1 second, और इसका पावर क्या है? -2। सो व्हाट विल हैपन? अब ये देखो, ये पहले सिस्टम में हो गया, ये मिल गया 1000, और यहाँ 10 to the power 5 ये आ गया, N2 इज इक्वल टू 10 to the power 5। सो 1 newton इज इक्वल टू न्यूमेरिकल वैल्यू 10 to the power 5 आ गया, यानी 1 newton इज इक्वल टू 10 to the power 5 डाइन। CGS यूनिट होती है डाइन, इसलिए हम कह सकते हैं एक रिलेशन निकल के आ गया कि 1 newton इज इक्वल टू 10 to the power 5 डाइन। इन CGS यूनिट, कुछ लोगों को पता ना हो, यूनिट ऑफ फोर्स, CGS यूनिट ऑफ फोर्स इज डाइन, डाइन। तो एक रिलेशन मिल गया एक सिस्टम ऑफ यूनिट से दूसरे सिस्टम ऑफ यूनिट में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, इसका एक रिलेशन आपको मिल गया। सो सिमिलरली कंसीडर अनदर क्वेश्चन इन विच इट इज डिस्क्राइब दैट द टाइम टेकन बाय द डिस्टेंस ट्रेवल बाय लाइट, क्वेश्चन इज लाइक दिस, लेट मी राइट फर्स्ट, द डिस्टेंस ट्रेवल बाय लाइट, डिस्टेंस ट्रेवल बाय लाइट फ्रॉम सन टू अर्थ, अर्थ इज टेकन एज यूनिटी, इज टेकन एज यूनिटी, राइट, यूनिटी। इफ लाइट टेक्स, लाइट टेक्स टू रीच फ्रॉम सन टू अर्थ, सन टू अर्थ 8 minutes 20 seconds, राइट, सेकेंड्स, 8 minutes 20 seconds, देन व्हाट इज द डिस्टेंस ऑफ, what is the distance of earth from sun in new system of unit, in new system of unit, of unit, this is a question, right? So here we know that speed of light is 3 into 10 to the power 8 meter per second,
ना। तो 3 × 10 to the power स्पीड ऑफ लाइट इज व्हाट? नथिंग एल्स बट स्पीड ऑफ लाइट। स्पीड ऑफ लाइट इज 3 × 10 to the power 8 meter per second, राइट? एंड टाइम टेकन टू रीच इज 8 minutes and 20 seconds, दैट इज 8 × 60 + 20 seconds, दैट इज 480 + 20, विच इज इक्वल टू 500 seconds। सो लाइट टेक्स 500 seconds टू रीच फ्रॉम सन टू अर्थ, एंड देयर फोर एक्चुअल डिस्टेंस फ्रॉम सन टू अर्थ, अर्थ इज स्पीड ऑफ लाइट मल्टीप्लाई बाई टाइम। सो स्पीड ऑफ लाइट इज 3 × 10 to the power 8 meter per second, एंड दिस वन इज 500 सेकेंड, ये भी सेकेंड में है इसलिए इसको भी सेकेंड में कन्वर्ट कर दिया। सो दिस इज 5 × 1500 × 10 to the power 8 meter, एंड दैट इज अप्रोक्सीमेटली व्हाट? व्हिच इज इक्वल टू 1500, दैट इज 15 × 10 to the power 10 meter, राइट ना? और यू कैन से दिस इज 15 × 10 to the power 7 किलोमीटर, 1000 meter इज किलोमीटर। इसको और भी ज्यादा आप समझना चाहें तो लिख सकते हैं कि 1.5 × 10 to the power 8 साइंटिफिक नोटेशन में, जो अभी आपने सीखा है कि 1.5 × 10 to the power 8 किलोमीटर, ये लिख सकते हैं। मीटर में लिखना चाहें तो मीटर में लिख दीजिए, किलोमीटर में लिखना चाहें तो किलोमीटर में लिख दीजिए, ठीक है? तो ये किलोमीटर होता है, दैट इज 15 करोड़ किलोमीटर अप्रॉक्स। सो ये डिस्टेंस है, बट इन न्यू सिस्टम दिस डिस्टेंस व्हाट मेजर इज कॉल्ड 1। सो 1 × 500 इज 500, सो देयरफॉर इन न्यू सिस्टम ऑफ यूनिट, जहां पे आपको कह रहे हैं कि एक सेकंड में जो लाइट ट्रेवल किया उसको एक यूनिटी मानिए, वन मानिए। सो दैट इज इन न्यू सिस्टम ऑफ यूनिट 3 × 10 to the power 8 meter इज इक्वल टू 1 यूनिट। 1 यूनिट, न्यू यूनिट को एन डब्ल्यू लिख देते हैं, न्यू यूनिट एन यू, न्यू यूनिट है ना, तो न्यू यूनिट में एन यू लिख दिया, तो इसलिए ये डिस्टेंस हो जाएगा। देयर फोर इन न्यू सिस्टम द डिस्टेंस ऑफ अर्थ फ्रॉम सन इज 500 × 1, ठीक है ना? सो दैट इज 500 न्यू यूनिट, ये आंसर आएगा, ठीक है ना? 500 न्यू यूनिट, क्योंकि ये पूरी को एक मान रहा है, तो एक यूनिट मान रहा है, तो 500 सेकंड में कितना होगा? 500 न्यू यूनिट, 1 न्यू यूनिट, 1 न्यू यूनिट इनटू 500 सेकंड इज इक्वल टू 1 न्यू यूनिट पर सेकंड, ठीक है ना? सो दिस इज व्हाट मीटर पर सेकंड इज 1 न्यू यूनिट पर सेकंड, यहाँ भी सेकंड लगा दिया, तो यहाँ भी पर सेकंड लगा दिया, इस डिस्टेंस को 1 न्यू यूनिट मान रहे हैं, तो इसलिए 500 न्यू यूनिट आंसर आ जाएगा। नाउ कंसीडर अनदर क्वेश्चन। ए कैलोरी, कैलोरी इज यूनिट ऑफ हीट और एनर्जी, एनर्जी, एंड 1 कैलोरी इज इक्वल टू, कैलोरी इज इक्वल टू 4.2 जूल, ये होता है। नाउ कंसीडर इन अनदर सिस्टम से मास इज डिस्क्राइब एज अल्फा, मास इज अल्फा केजी, लेंथ इज बीटा मीटर, एंड टाइम इज गामा सेकेंड, ठीक है? तो एक्सप्रेस दिस 1 कैलोरी इन न्यू सिस्टम ऑफ यूनिट, एक्सप्रेस 1 कैलोरी
इन न्यू सिस्टम ऑफ यूनिट, सिस्टम ऑफ यूनिट। ठीक है, अब यहां भी वही सेम क्वेश्चन है, सेम प्रोसेस है, नथिंग एल्स, नथिंग न्यू। पहले में क्या है, एन वन क्या है, 1 कैलोरी इज इक्वल टू 4.2 जूल। ठीक है, तो 4.2 जूल, 1 कैलोरी इज इक्वल टू 4.2 जूल, 1 कैलोरी, कैलोरी इज इक्वल टू 4.2 जूल, और जूल का मतलब होता है 1 जूल इज इक्वल टू होता है 1 किलोग्राम मीटर स्क्वायर पर सेकंड स्क्वायर, क्योंकि ये होता है एनर्जी, दैट इज वर्क, और वर्क क्या होता है, मास इनटू एक्सलरेशन, ठीक है ना, पर सेकंड स्क्वायर। तो ये 1 किलोग्राम मीटर स्क्वायर पर सेकंड स्क्वायर होता है 1 जूल इज इक्वल टू। तो आप ये लिख सकते हैं कि 4.2 किलोग्राम मीटर स्क्वायर पर सेकंड स्क्वायर, किलोग्राम, किलोग्राम मीटर स्क्वायर पर सेकंड स्क्वायर, ऐसा लिख सकते हैं। तो इसमें एन वन क्या है, व्हाट इज एन वन, एन वन हमारा है, एन वन यहां पर है 4.2, है ना, और मास क्या है हमारा, एम वन क्या है, तो एम वन है 1 kg। एल वन क्या है, एल वन है हमारा 1 मीटर, और टाइम क्या है, टाइम है हमारा 1 सेकेंड, टाइम है यहाँ पे T1 1 सेकेंड। अब दूसरे में हमें निकालना है, तो एम टू का हमें पता नहीं, लेकिन एम टू जो है वो है α kg, और एल टू जो है वो है बीटा मीटर, और T2 जो है वो है गामा सेकेंड। यहाँ पे किलोग्राम की यूनिट 1 है, मास की यूनिट 2 है, और टाइम की यूनिट भी -2 है ना। तो आप एन टू इज इक्वल टू क्या लिख सकते हो, यहाँ पे, यहाँ पे अगर आप कैलकुलेट करो तो लिखोगे एन टू इज इक्वल टू क्या होगा, एन वन इंटू एल वन बाई एल टू का पावर ए, ए का मतलब क्या है, किलोग्राम, किलोग्राम की पावर क्या है 1, और यहाँ पे किलोग्राम की यूनिट है 1, यहाँ पे सॉरी ये मास का है, पहले ये मास का है, तो एम वन बाई एम टू, एल वन बाई एल टू इसका यूनिट क्या है, इसका यूनिट है 2, और टी वन बाई टी टू इसका यूनिट क्या है, -2। सो इफ यू पुट हेयर दैट विल बी 4.2, एम वन की वैल्यू क्या होगी, यहाँ पे एम वन है 1 kg और एम टू है, एम टू है α kg, तो 1/α। इसी तरह से यहां पे आ जाएगा 1 मीटर, और ये है बीटा मीटर, तो ये हो गया स्क्वायर, मीटर से मीटर कैंसिल हो गया, केजी से केजी कैंसिल हो गया, और ये है 1 और ये है गामा सेकंड, इसी तरह से सेकंड भी कैंसिल हो जाएंगे, और पावर हो जाएगा -2। तो नीचे पावर -2 होने का मतलब हो गया ऊपर हो गया 2, तो एन टू इज इक्वल टू हो गया आपका 4.2 α⁻⁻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 ⁻
ये आ जाएगा न्यू सिस्टम ऑफ यूनिट में, एन टू की वैल्यू हमारा आ जाएगा ऐसा, यही बात इसमें पूछा जा रहा है। तो आई होप आपको समझ में आ गया, इसमें कोई बड़ी कलाकारी तो है नहीं। एन टू की वैल्यू पूछी जा रही है कि नया सिस्टम ऑफ यूनिट में एन टू क्या होगा और ये कैसे एक्सप्रेस किया जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप देख चुके कि एक सिस्टम ऑफ यूनिट से दूसरे सिस्टम ऑफ यूनिट में कन्वर्ट करने के लिए डायमेंशनल इक्वेशन जो होती है उसकी बहुत इंपॉर्टेंस है, और उसकी मदद से हम किसी एक डायमेंशन से, एक यूनिट ऑफ सिस्टम से या सिस्टम ऑफ यूनिट से दूसरे सिस्टम ऑफ यूनिट में किसी फिजिकल क्वांटिटी को कन्वर्ट कर सकते हैं। और क्या हमें इसमें रखना है कि प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी रखना है, क्या कि डायमेंशन दोनों ही सिस्टम ऑफ यूनिट में चेंज नहीं होते, वो सेम होते हैं, सिर्फ न्यूमेरिकल वैल्यू चेंज होती है। तो एक सिस्टम ऑफ यूनिट से दूसरे सिस्टम ऑफ यूनिट में हम कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इस तरह के कुछ और क्वेश्चन आप कर लीजिएगा, फिर अगली क्लास में हम मिलते हैं और डायमेंशनल एनालिसिस पे बात करते हैं, ठीक है। थैंक यू।